दुलहन साधी से 10-15 दिन पहले इसे लगालो चेहरा हीरे की तरहे चमक उठेगा हेलो फ्रेंस वगत ये आपका हमार यूटूब चैनल हेल्थ व्यूट ट्रीट में फ्रेंस साधियों का सीजन सुरू हो चुका है और लड़किया सुन्दर दिखने के लिए महंगे से महंगे फेसल कराना इस्टार्ट कर चुकी है ताकि वो साधी वाले दिन सबसे सुन्दर दिख सके इस पेसली दुलहन अपने चेहरे को बराइटन एंड गलोइंग बनाने के लिए फेसल के साथ साथ ना जाने कितने ट्रीटमेंट करा लेती है बट आज में आपको एक ऐसा पैक बताऊंगी जिसे अगर आप साधी से 10 टू 15 डेंज पहले लगाना सुरू कर दोगे तो आपके चेहरे पर साधी वाले दिन इतना निखार गलो एंड चमक आएगी कि लोग देख हैरान रह जाएंगे और हाँ गाईज इसे सिर्फ दुलहन ही नहीं बलकि साधी वाले घर में हर कोई इस पैक को यूज़ करके अपने चेहरे को खूब सूरत बना सकता है बिना किसी फेस्ट ट्रीटमेंट के तो चेले वीडियो सुरू कर लेते हैं पसंद आजाए तो लाइक कर दीजे साथ ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजी पास में देगे बल आइटन को दबाईए ताकि आने वाली सबी वीडियो के नटकिसन आप तक सबसे पहले कोच पाए सबसे पहले आप एक किलीन बाउल में एक से दो चमश कोफी पाउडर ले लिजे कोफी एक एक एकसफोलियेटर है जो इसकीन से मैं संटेन एंड कालेपन को निकाल कर इंस्टेंट रिजल्ट देती है इसकीन में एक्स्ट्रा गलो को प्रोवाइट करती है एंड आपकी स्कीन की इसमोधनेस को बढ़ाती है नेक्स्ट इंग्रिडियन्ट आप इसमें एड करेंगे एक चमश सेंडलवुड पाउडर यानी चंदन पाउडर एक चमश दरदरा पिसा हुआ सुगर यानी चीनी एक चमश हनी यानी सेहद और लाश्ट में अपनी अवश्चकता नुसार रो मिल्क यानी कच्चा दूद तो आपको इसका यूज कैसे करना है आईए मैं आपको बता देती हूँ फ्रेंज फेस को वोस करके किलीन करके आपने इस पैक को लेकर अपने चेहरे पर अपलाई करना है रब करना है 5-6 मिंट तक रब करने से आपकी स्कीन की जो काली परत है वो निकल जाएगी टैनिंग लिमों हो जाएगी दाग धब्बे चले जाएगे और इसकी निखरकर लाइटन बराइटन एंट गलो करने लगेगी तो पांच मिंट रब करने के बाद आपने इस पैक को दो बारा अपलाई करके 15-20 मिंट ऐसे ही रखना है और फिर साधे पानी से वोस कर लेना है फ्रेंज इसे युच्छ कीजिए आपकी साधी हो तब भी और ना हो तब भी आई खौप गल्स आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो पिलेजिजिए वीडियो को लाइक कीजी शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए ताकि हम आपके लिए और भी नएने वीड लेकर आते रहें तो फ्रेंस मीजते हैं ने स्टुडियो में तब तक के लिए टिकेंड बाइबाइबाइब